जा रहे हैं रोपवे सहस्त्रधारा। तो अभी हम लोग पहुँचे हैं सहस्त्रधारा में। हमने 3 टिकट ले लिए, अब हम निकल गए सहस्त्रधारा रोपवे में। दिस वे। ये हमारी उड़न खटोला आ गई है, अब हम इसमें बैठ के जाएंगे। चलिए नंबर 5 गाड़ी आई। चलो भाई, हमारी गाड़ी आ गई है। कैसा ना सहस्त्रधारा में रोपवे से ऊपर आए हुए हैं और यहाँ पे काफ़ी अच्छा रेस्टोरेंट और घूमने का काफ़ी अच्छा। अब मैं ये स्कूटी में बैठ के जा रही हूँ हल्द्वानी को। चलो, किसी को लिफ्ट चाहिए तो बताना।